నీళ్ళు తెచ్చండి నోట్ వేసాను జరిగిన ఫుల్ ए मदन भाई कौन सा मछली है? भैया एक मिनट रुको भैया, बंद करो, नाम पता नहीं है भैया। पारसे बोलते हैं, पारसे। परसे बताओ ये होता है भैया, परसे माछ हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। है, जिंदा है, टाइगर जिंदा है। कैसे पकड़ा? ये जाल दे के भैया, जाल दे के पकड़ा। हाँ, अभी भी जिंदा है, देखो। छोड़ो तो उसको प्लेस नहीं हो, थोड़ा बड़ा प्लेस हो। बड़ा प्लेस चाहिए। समुद्र में छोड़ देंगे? नहीं नहीं, उसको खाएंगे।